समस्त मुस्लिम बांधवासाठी एक शादी खाना मंजूर करावा आपण मोहोळ शहर आदरणीय तात्या असतील आदरणीय मालक असतील यांनी मोहोळ शहराला भरभरून विकासाने दिलेला आहे आपल्या मोहोळ शहराची प्रामुख्याने समस्या असणारी पाण्याची समस्या आदरणीय तात्यांनी सत्तेचाळीस कोटी एवढा निधी आणून पूर्ण केलेली आहे आज आपल्याला शाश्वत असा युवती तलावातून पाणी पुरवठा होणार आहे त्याचं काम सध्या चालू आहे मूळ सध्या पंचवीस किलोमीटरच्या आसपास पाईपलाईनच काम झालेलं आहे तेनूर पर्यंत आहे डिसेंबरच्या आसपास स्वच्छ पाणी मिळेल असं तात्याने आम्हाला सांगितलेलं आहे मालकांनी सांगितलेलं आहे पाणी पुरवठ्याच्या व्यतिरिक्त मोळ शहरासाठी आदरणीय मालकांनी आदरणीय तात्यांनी भरपूर निधी दिलेला आहे आपल्या पोलिस लाईन मध्ये पाच कोटी इमारतीच काम चालू आहे आठवड्या बाजारमध्ये पाच कोटीचे बाजार संकुलाच काम मंजूर केलेलं आहे या व्यतिरिक्त असे बरेचसे म्हणजे इतके काम आहेत की आता ताते आपल्याला सविस्तर सांगतीलच आपण या कार्यक्रमाला उपस्थित राहिल्याबद्दल आपण सर्वांचे मोळ शहरातील टाउन मुस्लिम बांधव आदरणीय तात्या आदरणीय मालक यांची पुन्हा एकदा आभार मानतो मी माझे दोन शब्द संपवतो जय हिंद जय महाराज धन्यवाद साहेब अतिशय सुंदर स्वागत पर प्रास्ताविक ला। या ठिकाणी व्यक्त केलं आपलं अभिनंदन आणि कौतुक यानंतर स्वागत पर मनोगत आणि दोन शब्द या ठिकाणी आमंत्रित करतो एल आय सीचे वरिष्ठ अधिकारी माननीय साधिक अत्तार साहेब आपण या ठिकाणी थोडक्यात स्वागत पर मनोगत या ठिकाणी व्यक्त करावं त्याच्यानंतर निमंत्रित मान्यवरांचं विचार मंथन या ठिकाणी होईल असल रही वरक बिस्मिल्लाहमान रहीम मोहल शहर के मुस्लिम कब्रस्तान में होने जा रहे विकास काम की बिस्मिल्ला खानी यानी कि शुभारंभ के इस मौके पर आए हुए हमारे मोहल शहर के माजी आमदार राजन जी मालक पाटिल विद्यमान आमदार यशवंत जी तात्यामानी हमारे रायभर मुस्लिम जमात के बुजुर्ग आस्थी माजी परिषद सदस्य शाहजहान मालक शेख राष्ट्रवादी के अध्यक्ष प्रकाश जी चौरे और यहाँ पर मंच पर उपस्थित सभी पदाधिकारी हमारे माजी उपनगर उपनगराध्यक्ष प्रमोद जी डोके साथ ही साथ मोहल शहर मुस्लिम जमात के सदरान सभी मस्जिद ट्रस्ट के सदरान मोहल शहर मुस्लिम कब्रस्तान ट्रस्ट के सदर और उनके सभी सदस्य मोहल शहर में सभी मस्जिदों में खिदमत करने वाले दिन की खिदमत करने वाले हमारे हाफिज़ साहब बेश इमाम मुफ्ती साहब और मोहल शहर के सभी तमाम मुस्लिम भाइयों अल्लाह के करम से हमारे मुस्लिम कब्रस्तान ट्रस्ट के साथी जनाब आसिफ शेख और माजी नगर सेवक मुश्ताक भाई शेख इनके लगातार कोशिशों के जरिए हमारे माजी आमदार राजेंद्र जी पाटिल साहब इनके मार्गदर्शन से और हमारे कर्तव्य दक्ष आमदार यशवंत तात्या माने इनके ज़रिए से हमें मुस्लिम कब्रस्तान में सीमेंट कॉन्क्रीट के अंतर्गत रस्ते बनाने के लिए पतराश बनाने के लिए वजू खाना तारत खाना चौबीस घंटे पानी का इंतजाम के लिए ताकि मुकम्मल रोशनी का इंतजाम इन कामों के लिए विशेष नीति के हिसाब से रुपए 50 से लाख की मंजूरी इन्होंने दी दी है मुस्लिम समाज में हुए विकास काम की तारीख में आज का दिन एक बुनियादी दिन कहलाएगा इसकी वजह यह है माहौल शहर में खासतौर पर मुस्लिम समाज के लिए हुए आज तक के कामों में इतने बड़े पैमाने पर कभी कोई निधि आया नहीं था यह पहला मौका है जिसने जहां हर जानदार को एक दिन आना है जो हमारी जिंदगी का आखिरी मंजिल है मेरा कहने का मतलब है कि यहां आने वाले और वो जो मरहूमिन दफ्न है उनकी सहूलतें बढ़ाने का मौका हमें हमारी जमात को यहां पर मिल रहा है हमारे पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु वसल्लम फरमाते हैं कब्रों की जियारत करो क्योंकि वो तुम्हें आखिरत की याद दिलाती है हमें खास तौर पर की याद करने के लिए ही कब्रस्तान में आना है बाकी कब्रिस्तान में बाकी कोई दुनिया करने की तो ये, तो ये जगह नहीं है और हम सब लोग ये भी जानते हैं कि कब्रस्तान का मौका हमें कब आने का मिलता है जब कोई इंतकाल होता है या हमें किसी मरहूम की याद आएगी तो हम कब्रस्तान चले आते हैं और यहाँ पर जाते करते हैं और जब किसी का इंतकाल होता है तो सुबह में होता है दोपहर में होता है रात में होता है ठंड में होता है या बारिश में होता है कभी भी हो सकता है इसके बावजूद हमारा ये तजुर्बा है कि इतनी तकलीफ उठाते हुए हम उस जनाजे में शरीक होते हैं और उस जनाजे को उसके मकाम तक यानी कि कब्र तक पहुंचाने की हम पूरी पूरी कोशिश करके स्वाब तीन हासिल करते हैं लेकिन पिछले बरसों से हम इस तकलीफ में भी हमारा ये जो फर्ज है वह अदा कर रहे हैं और सवाब तारीन हासिल कर रहे हैं पिछले साल दिसंबर में अल्लाह की हिदायत से अपने मुस्लिम कब्रस्तान में जमात की तरफ से साफ सफाई का काम शुरू हुआ इसमें यहाँ के जो काटेदार पेड़ जो बरसों से बढ़ रहे थे उनको जड़ से निकाला गया रास्तों को साफ किया गया और यहाँ पर आने वाले जो लोग हैं उनका पार्किंग का भी मसला था तो बाहर पार्किंग के लिए साफ सफाई की गई और वहाँ पर मुहरम बिछा पार्किंग का पुख्ता इंतजाम किया है इसका नतीजा यह है कि आज रात के समय में भी बिना खौफ कब्रिस्तान में आ जा सकते हैं हमें कोई तकलीफ नहीं रही और इसमें लोगों ने हमें जो इमदाद दी थी जो चंदा दिया था तो ये हमारे मुस्लिम जमात के लिए फक्र की बात है कि तीन लाख का काम अब तक यहाँ पर हुआ है जो जिसमें आपका हर एक का कुछ ना कुछ लगा हुआ है और आप लोग उसे गवाह हैं और आप देख भी सकते हैं कि हर चीज जो है यहाँ पर वो बनी हुई है इसमें ये हमारी खुश नसीबत है कि अल्लाह ने हमें हमारी इस मुस्लिम जमात को इसका जरिया बनाया और इसी काम की बरकत की नस्बत आज हमारे आमदार और यशवंत जी माने इनके जरिए से आगे के विकास कामों के लिए विशेष निधि मुहैया करार है किया है मेरा मेरी अल्लाह से दरखास्त है आने वाले वक्त में अल्लाह मुस्लिम समाज की तरक्की यानी विकास कामों में हमारे आमदार साहब को ऐसे ही जरिया बनने की हिदायत दे और उनके समाज उन्नति के कामों में हो उन्होंने ये जो निधि हमें उपलब्ध कराया है उसके लिए मैं तौर पर और हमारी मुस्लिम समाज मुस्लिम जमात की तरफ से उनका तहे दिल से गुजार हूँ जजाक लाख है मैं आपका शुक्रगुजार अदा करता हूँ पत्रकार महेश जी माने नसीर मोमीन जी माने पत्रकार बालाजी शेळके पत्रकार बालाजी शेळके अरुणजी भोसले या मोद्यांचा मान सन्मान या ठिकाणी व्यक्त करावा त्यानंतर आमचे युवा मित्र आणि ट्रस्टी सन्माननीय साधिक अतार यांचं मनोमत या ठिकाणी यानंतर आमचे युवा मित्र आणि ज्यांच्याकडं समाजाचं कुशल नेतृत्व आहे ते सन्माननीय अजरुद्दीन शेख युवा मित्र त्यांची ओळख आहे आपण दोन शब्द या ठिकाणी व्यक्त करावेत आमचे युवा मित्र अझरुद्दीन शेख दत्ता मिसाळ अरुण भोसले याही पत्रकार बांधवांचे या ठिकाणी सन्मान होतोय साहिद शेख पत्रकार पत्रकार वसीम सुभान शेख मुस्लिम कब्रस्तान का विकास कामाचा आज शुभारंभ होत आहे तर आज या ठिकाणी उपस्थित आमचे परमनंट आमदार आमचे नेते आदरणीय राजनजी पाटील साहेब व कर्तव्याध्यक्ष आमदार व रत्न आमचे आमदार यशवंत तात्या माने साहेब व ज्येष्ठ नेते शाजनजी मालक व आदरणीय व्यासपीठ व मुस्लिम ट्रस्टचे अध्यक्ष व सर्व सदस्य मुस्लिम जमातचे अध्यक्ष सर्व मशिदीचे अध्यक्ष व पदाधिकारी व हाती साहेब यांच सर्वांचं सा मनापासून मुस्तक साहेब मी यांचं ते आभार मानतो मोहन शहर मुस्लिम कबरस्तानचे विकास कामाचा शुभारंभ आज ठिकाणी आज या ठिकाणी होत आहे कब्रस्तान मधील अंतर्गत रस्ते व सुश्मीकरण पत्रा शेड बाथरूम बांधणी इत्यादी व वजूखाना या कामाकरिता करिता राजनजी पाटील साहेब व यांच्या मार्गदर्शन व यशवंत माने साहेब यांनी विशेष निधी एकूण एक पंच्याऐंशी लाख इतका मोठा निधी आपल्या समाजासाठी उपलब्ध करून दिल्याबद्दल मी त्यांचे मनापासून आभार मानतो व माझे दोन शब्द संपवतो बहुत बहुत शुक्रिया पाठीमाग आपण उभे असाल तर सगळं व्हायचं यानंतर प्रमुख निमंत्रित पाहुण्यांच्या मनोगतामध्ये मी आमंत्रित करतोय माननीय श्री यशवंतदादा माने साहेब ठीक आहे त्यानंतर सबका मालिक एक शजान मालिक शेख सबका मालिक एक शजान मालिक शेख अभी हिंदी में बात कर लेंगे <laughs>

आमदार माने साहेब यांना मी नम्र विनंती करतो त्या आपण या ठिकाणी आपले विचारमंथन मार्गदर्शन करावं